हमारा स्पेशल पार्सल आ चुका है। एक सेकेंड नाउ। तो ये हमारा आज का स्पेशल पार्सल। आज का क्या हम लोग का स्पेशल पार्सल हेल्थ का, तो समझिए हमें होगा क्या, मतलब गेस कर ही लीजिए। सो आर यू रेडी? हमें बॉक्स करना है, मुझे नहीं। Yeah, it is, guys. मसल लेस का वे प्रोटीन, मेरा पहला वे प्रोटीन। एक्चुअली सिर्फ मेरा नहीं है, मेरा इस दोनों का है। हम लोगों ने पहली बार प्रोटीन मंगाया है, फर्स्ट टाइम इन मतलब लाइफ टाइम में पहली बार मंगाया है। सो मैंने आयुष को पूछा कि साथ में ट्राई करते हैं। यहाँ इसे 57 सर्विंग्स है, सो 57 58, सो 24 हम लोग किए, मतलब नहीं सॉरी 57 है तो 30 27 से 28 सर्विंग्स हो गए पर हेड भाई। मतलब अनबॉक्स तो नहीं था, काम है उसको। सो ये है छोटा सा गिफ्ट हेल्थ कार्ड की तरफ से। आई डोंट नो आप लोग को दिख रहा है कि नहीं, फोन की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है। मसल बेस का सॉरी पीनट बटर फ्री। और ये भाई साहब जिन लोगों को आइडिया है कि बॉडी बिल्डिंग क्या होती है, उन लोगों को पता है BCAA प्रो। सो ये आपका मसल लॉस नहीं होने देता है। जो मतलब जब वर्कआउट करते हैं तो बहुत बार क्या होता है, आपका मसल लॉस होने का चांसेस रहता है, क्योंकि आप हेवी वेट्स यूज करते हैं तो आपका फैट की जगह मसल लॉस होना बहुत ज़्यादा ऑब्वियस है, कॉमन है। तो उसके लिए ये ड्यूरिंग द वर्कआउट, ये आफ्टर द वर्कआउट, और ये तो भाई ब्रेड में लगा के खाया जाएगा। बहुत खुश हूँ, अब इसे ट्राई करूँगा और आप लोगों को बताऊँगा कैसे। लेकिन इसके लिए पहले यहाँ ओरिजिनल है कि नहीं, यहाँ एक स्कैन का दिया हुआ रहता है, आप स्कैन कर सकते हैं। अभी मैं करूँगा, फिर दिखाता हूँ आपको, फिर मिलता हूँ आपको इसको लेते हुए। इसे स्कैन करने का एक और तरीका है, यहाँ जैसे लिखा हुआ है, एक्चुअली कहाँ गया, यहाँ अंदर खोल के सील के अंदर एक रहेगा SMS करने के लिए कोड, वो देखते हैं खोल के। इधर पकड़िए ऐसे देख के ये वाला कोड, ये अभी वेरीफाई करने के लिए देखा जाएगा, फिर बताता हूँ आपको ये लेजिट है कि नहीं। ये ऑथेंटिक है। मैं यह हो सको अगर हो पाएगा तो एक स्क्रीनशॉट डाल दूंगा। इसे जस्ट मैं ऑथेंटिकेट किया ये मैसेज के थ्रू। अब देखते हैं, प्लीज खोले ना, मतलब पकड़े इसको। ना तो बाइक में भी खुशी नहीं दिखा रहा है, फाड़ दिया पूरा। ये भाई साहब ये रहा एक स्कूप वे प्रोटीन, 25 ग्राम प्रोटीन, और ये रहा इसके अंडे का। देखा ये मम्मी? अच्छा लगे आप हम दिखा देते भाई साहब। ये अभी लिया जाएगा पानी के साथ। पंखा चलाएं? अभी नहीं। 1 hour later. I present बेंटन वाला फीलिंग आ रहा है पूरा।
think that I'm afraid, but I don't break. I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine, but I am here to stay. Won't look away. The storm is coming, so you better start running. No, you can't control it in my bones. I'm coming for the, coming for the. I'm coming for the throne. I'm coming for the throne. So you wanna be my enemy? You should've known I'd never kiss the rain. Ice runs in my veins, won't play it safe. I don't belong with your nobility. Who died and made you king of anything? You think that I'm insane? It's your mistake. Kingdoms rise and fall. I've come to take it all. I'll take it. I've come to take it. Kingdoms rise and fall. I've come to take it all. I'll take it all. Storm is coming, so you better start running. No, you can't control it in my bones. I'm coming for the, coming for the. I'm coming for the throne.